हे गाइस, आई एम बैक विद अ न्यू वीडियो और आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं नाइकी एयर वेपर मैक्स फ्लाइनेट 2। तो ये रहा वो शूज़। आप देख सकते हैं इस बॉक्स के बाहर नाइकी का वाइट कलर का और यहाँ पे लिखा हुआ है वेपर मैक्स। और ये उसकी डिटेल्स। नाइकी एयर वेपर मैक्स फ्लाइनेट 2, ये है UK 10 और ये मेरे भाई के लिए। और चलो हम इसे खोल के देखते क्या है। देखिए इसकी पैकेजिंग तो अच्छी है, हर जगह लिखा हुआ है वेपर मैक्स वेपर मैक्स। फाइनली शूज़। अच्छा ही है, देखिए कलर तो बहुत ही तगड़ा है। और ये कलर है क्या कहते हैं, ब्लैक नाइट पर्पल। ब्लैक नाइट पर्पल है इस शूज़ का कलर। UK 10 है और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है वेपर मैक्स। अंदर उसके शूज़, स्टाइल कोड्स वगैरह। और इसका प्राइस है 19,995। हाँ, अराउंड 20,000 आप ले सकते हैं। नीचे ये देखिए फुल टाइट एयर है। नाइक कुछ ही बोले, नाइक अच्छे शूज़ बनाता है। हर टाइम वो अपना टेक्निक अपग्रेड करता है हर शूज़ में। नाइकी फ्री देख लीजिए, कुछ भी देख लीजिए, वेपर मैक्स के आप कितने सारे देख लीजिए। दूसरा भी निकाल देते हैं, ये रहा लेफ्ट राइट। देखिए, तो मेरे को कमेंट करके बताइए आपको ये शूज़ कैसे लगे। मैं और नए शूज़ के वीडियोस बनाते रहूँगा। सो थैंक यू गाइस।